सेहतमंद तिब्बी मालूमात हासिल करने के लिए हमारा चैनल RSK हर्बल को सब्सक्राइब करें और अपने दोस्तों अहबाब से शेयर करें। हमें तमाम सोशल मीडिया पर फॉलो करें, लिंक डिस्क्रिप्शन में है। नाज़रीन किराम, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। खुदा करे आप सलामत रहें। हम आपकी खिदमत में RSK हर्बल और रहीमी शिफा खाने की जानिब से हाजिर हैं। आपने सुना होगा और देखा भी होगा कि कभी कभी किसी भी आदमी को हिचकी लग जाती है। दरअसल हिचकी लगने का जो असल वजह और सबब है वो है आंतों में खुश्की होने की वजह। जब आंतों में खुश्की पैदा हो जाती है तो आदमी को हिचकी लग जाती है और हिचकी एक मिनट भी आदमी को सुकून से नहीं रहने देती। इसलिए हिचकी ना रुके तो भी ये तकलीफ का बाइस होती है और बाज़ औक़ात तो ऐसा होता है कि मरीज को अस्पताल में दाखिल करना पड़ता है, ड्रिप्स लेनी पड़ती है। उसके लिए हम आपको घरेलू और आसान तदबीर आपकी खिदमत में लेकर आए हैं, जिससे हिचकी भी फौरन बंद हो जाती है और मरीज को सुकून हो जाता है। वो इलाज और वो तदबीर क्या है? हर घर में काली मिर्च रहती है, आप जानते हैं। बस चंद काली मिर्च ले लीजिए और उनको देखते हुए कोयलों पर डालकर उसका धुआं मरीज के नाक में पहुंचाएं। धुआं जैसे ही अंदर पहुंचेगा हिचकी फौरन बंद हो जाएगी। नाज़रीन किराम, हिचकी को बंद करने के लिए पीपल की छाल को जलाकर कोयला बनाकर पानी में बुझा दें और उस पानी को भी पिलाएं तो इंशाअल्लाह ताला हिचकी फौरन बंद हो जाती है। अल्लाह ताला आपको शिफाए कामिला आजिला मुस्तमिरा नसीब फरमाए।